patients engage is about informing, engaging, and empowering patients and caregivers. And today's webinar topic is about childhood cancer and how the survivors, work beyond fear and stigma. So it's an online platform, Patients Engage, which is operational for about 5 years, and we are focused on holistic and evidence-based management of chronic conditions, largely from the perspective of patients and family caregivers. We believe in the value of lived experiences and how being empowered and being engaged with your own health leads to better quality of life. So we're always working towards reducing the information gap that's there. We have now been doing monthly webinars for over a year, and these really allow you to interact with experts with lived experiences, as well as healthcare support workers and professionals. So jumping straight into introducing our panelists, we have Shekhar, who had Hodgkin's lymphoma at 6 years old. He's been cancer-free for over 25 years. He will give a more detailed introduction in a short while. Nazia had osteosarcoma, and she's been cancer-free for almost 15 years now. Shamika, who's the head of development team at St. Jude India Child Care Centers, and she'll quickly introduce what St. Jude does. So over to you, Shamika. Good evening, everybody. This is Shamika. I have been associated with St. Jude India Child Care Centers for a few years now. And what St. Jude is, in a one line, it's a home away from home for every cancer patient who comes to a city like Mumbai or Delhi or Kolkata, metro cities basically, in the hope of defeating the disease. We provide home away from home, along with which we support patients with nutritional support, traveling, so the transport, and counseling, and many more activities. St. Jude has been in existence since 2006, and over the period of 15 years, we've been able to provide shelter to almost above 4,000 children. And these are the patients who've come back for their follow-ups, and touch wood, we have a very less abandonment of percentage. My name is Shekhar Jha. बेसिकली मैं बिहार से बिलोंग करता हूँ. 1992 में मुझे हॉजकिन लिम्फोमा हुआ था, ये डिटेक्ट हुआ था जो मेरे होम टाउन दरभंगा में मेरा ट्रीटमेंट चल रहा था वहाँ पे. तो मेरे डॉक्टर ने मुझे रेफर किया मुंबई, और मुंबई में टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में आया, यहाँ पे मेरा ट्रीटमेंट हुआ. ट्रीटमेंट के बारे में तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन मुझे याद नहीं है कि क्या हुआ उस दौरान, क्योंकि उम्र बहुत छोटी थी. तो वहाँ पे एक साल तकरीबन ट्रीटमेंट चला, और ट्रीटमेंट ख़त्म होने के बाद जब मैं अपने गांव गया तो थोड़े से बाल मेरे पीछे से गए हुए थे, तो कुछ दोस्त पूछ रहे थे कि ये स्टाइल है. तो बस ये एक छोटी सी बात है जो घटनाएं हुई थी मेरे साथ वो ट्रीटमेंट के दौरान का, ये मुझे याद है. उसके बाद फिर मैंने स्टडी कंप्लीट की, मैंने बी कॉम किया, एम कॉम किया, फिर मुंबई आया. मुंबई में उगम चाइल्डहुड कैंसर सर्वाइवर्स सपोर्ट ग्रुप है जिसके साथ मैं जुड़ा जी, जो इंडियन कैंसर सोसाइटी का एक हिस्सा है, और टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में आफ्टर कंप्लीशन ऑफ थेरेपी क्लिनिक जो एसीटी क्लिनिक है वहाँ पे एवरी ट्यूसडे एंड थर्सडे उगम के रिप्रेजेंटेटिव वहाँ पे जाते हैं, सर्वाइवर्स से मिलते हैं जो फॉलोअप के लिए आए रहते हैं. इसी दौरान मैं भी उनसे मिला था, और मुझे सौभाग्य मिला उगम से ज्वाइन होने का, तो मैं उसके साथ ज्वाइन हुआ. और फिर एक साल के बाद मुझे ऑफर किया गया कि आप उगम एडमिनिस्ट्रेटर के लिए आप आ सकते हैं. फुल टाइम जॉब ऑफर किया मुझे, और मुझे ये चीज़ बहुत अच्छा लगा कि मैं इस बीमारी से ठीक हो चुका हूँ, और मेरे जैसे बहुत सारे लोग हैं जिनको मैं प्रेरणा बन सकता हूँ उनके लिए, और उनको सही मार्गदर्शन दे सकता हूँ, उनके साथ मिल सकता हूँ. तो ये सब जर्नी थी मेरे 7 साल में एज एम्प्लॉय में जुड़ा रहा उगम के साथ. फिलहाल मैं टाटा ट्रस्ट के साथ फुल टाइम एम्प्लॉय हूँ, लेकिन एज वॉलंटियर मैं उगम के साथ अभी भी जुड़ा हुआ हूँ. मेरा नाम नाजिया है, मैं भी बिहार से बिलोंग्स करती हूँ, और करंटली आई एम डूइंग बीएड. और जब मैं 10-9 ईयर्स की थी और क्लास 6 में थी,
तो सबसे पहले पैर में पेन होना शुरू हुआ था और फिर डायग्नोज हुआ कैंसर है. और वो मुंबई टाटा मेमोरियल हॉस्पिटल में जब आई तो पता चला कि ऑस्टियोसार्कोमा है. अभी 15 इयर्स हो चुके हैं और अभी हम अच्छा अभी फिलहाल तो कैंसर फ्री हैं और अच्छा कर रहे हैं अपने लाइफ. So I would like to bucket these issues into three categories. Mm. One, first being the physical, second being emotional, psychological, and third being the social. Right. As Shekhar ji was mentioning, ke thode se baal chale gaye the. So there comes your physical aspect, and also Nazia is an example of an amputee. So jab amputation aata hai, or wherever there is a physical change, the physical appearance, that may or may not lead to depression or anxiety. Mm. Unfortunately, we do not have professional counselors back in villages or schools or anywhere in the government system where children can go and get these issues resolved or they can be addressed in the niche of a time. Most of the siblings are either they live by themselves or are under somebody else's care. And as I said, that the treatment lasts for 2.5 years. Every 3 months, this family is supposed to travel back to their treatment centers, during which it is an emotional and economical burden on the family and also on the patient and the siblings. So I think a patient undergoes these three issues on these three levels. As you said, going back to school is sometimes a challenge. Shekhar, aapne bhi bataya ke thoda bachon ne mazak banaya, aapke baal nahi the. Nazia, aap एक एम्प्यूटी बन के वापस गई और आप थोड़ी बड़ी भी थी, आप ऑलमोस्ट 10 साल की थी, तो आपका अनुभव क्या था वापस स्कूल जाने का? पहले तो कैंसर हुआ है, इसका मुझे कोई अंदाजा नहीं था, उतनी नॉलेज नहीं थी, उतना अवेयरनेस नहीं था. तो सबसे पहले प्रॉब्लम फेस किए कि मूवमेंट की, एम्प्यूट होने के वजह से कैसे स्कूल जाएगी, कैसे आएगी, कहीं कोई प्रॉब्लम हुआ तो उसको कैसे फेस करेगी, ये मेरे से ज्यादा बड़ा प्रॉब्लम मेरे पेरेंट्स का था. तो बैक टू स्कूल, इसके लिए मैं अपने टीचर्स के बहुत बड़ी कुछ शुक्रगुजार हूँ, जो जब उन्हें पता चला कि आफ्टर ट्रीटमेंट हम वापस आ चुके हैं, तो मेरे स्कूल्स के टीचर आए और मेरे पेरेंट्स को कन्विंस किए कि नहीं, आप इसकी हिम्मत बढ़ाइए, पेरेंट्स आप भेजेंगे तो ये जाएगी. तो सबसे पहले पेरेंट्स बहुत बच्चों को लेके ज्यादा केयरफुल होते हैं, और स्पेशली जब आप गर्ल हो तो. तो मेरा स्कूल में फ्रेंड्स टीचर्स काफी कोऑपरेटिव थे, बट मेरे लिए बहुत बड़ा प्रॉब्लम रहा है कि एम्प्यूट होने के बाद स्कूल जाना, डेली एक रिक्शा प्लस आपका स्टेयर्स एंड वॉशरूम तक, ये हर एक कदम पे आपको फेस करना पड़ता है. तो ये मेरा सबसे बड़ा प्रॉब्लम था स्कूलिंग का. स्पोर्ट्स, एम्प्यूट होने से पहले हम एक स्पोर्ट्स गर्ल भी रहे, बट अचानक से लाइफ में आपके एकदम से बदलाव आ जाए और आप खेल कूद करने के बाद बेड पे आ जाओ, तो सबसे बड़ा प्रॉब्लम वो होता है. तो उस चीज को अपनाने में थोड़ा टाइम लगता है, बट अब फेस तो करना है, लाइफ आगे बढ़ानी है. धीरे धीरे देखा जाए तो करेज, टीचर्स एंड पेरेंट्स बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं कि स्टूडेंट के लाइफ में, फ्रेंड्स से ज्यादा. फ्रेंड्स एक हद पे आपको कहीं ना कहीं मजाक उड़ा ही देंगे, या फिर जो लोग आपको नहीं जानते हैं वो आपको पूछते हैं रास्ते में कि. तो टीचर्स एंड एक बहुत बड़ा इंपॉर्टेंट रोल होता है टीचर्स का एंड पेरेंट्स का. तो मेरे कॉन्फिडेंट इंक्रीज करने में मेरी टीचर थी और मेरे फादर जी. जी, तो उन्होंने बढ़ाया. तो जब वापस हम गए, वापस से 6 ईयर हम 6 क्लास कंटिन्यू किए, तो वहां पे सबसे बड़ा फीलिंग्स ये आया है कि हम मेरे जूनियर्स के साथ हमको कंटिन्यू करना पड़ा, क्योंकि हाँ, एक साल मेरा गैप हो चुका था. ऑलमोस्ट 10 मंथ्स हम मेरे ट्रीटमेंट में लगा था. तो फिर वो प्रॉब्लम थोड़ा स्टार्टिंग में वो हेजिटेशन था, फिर बाद में कंटिन्यू किए, और लास्ट में 3 साल 4 साल ऑलमोस्ट हम 9th में थे, तब जा मेरी एक टीचर, हिंदी टीचर बोली, क्योंकि हम एक हिंदी मीडियम स्कूल से बिहार में, तो उन्होंने 26 जनवरी रिपब्लिक डे पे
उन्होंने स्पीच देने के लिए कहा और वो मेरा अगेन फिर से रीस्टेप था स्टेज परफॉर्मेंस का. तो उनका कहना ये था कि अगर आपने स्पीच नहीं दिया तो आपको ये इस बार स्पीच नहीं होगी स्कूल में. तो ये चीज मेरे लिए बहुत बड़ी बात और आज भी हम उनको थैंक यू कहते हैं. तो और उसके बाद मेरे फादर एक ही बात है, जिसमें कंफर्टेबल हो वो तुम करो. आगे पीछे मत सोचना कि तुमको कौन देख रहा है या फिर कोई क्वेश्चन करेगा. जिसमें कंफर्टेबल है आप आगे बढ़ते जाइए. जहाँ तक सर्वाइवर्स की सवाल है, सर्वाइवर्स का तो बहुत सारे फेस करते हैं प्रॉब्लम्स, बहुत सारे प्रॉब्लम्स उनको हम कैटेगराइज कर सकते हैं. कि एक तो फिजिकल प्रॉब्लम जो होती है जैसे नाजिया का, ऐसे बहुत सारे हैं क्योंकि आंखों का प्रॉब्लम है, रेटिनोब्लास्टोमा आंखें निकाल मतलब ये आंखें में प्रॉब्लम होता है, एक आंख निकाल दी जाती है वो प्रॉब्लम होता है, किन्हीं की किडनी में प्रॉब्लम होती है किडनी रिमूव कर दी जाती है. तो ये तो फिजिकल प्रॉब्लम होगी. इन सब चीजों से इमोशनल इफेक्ट जो पड़ता है, कहीं ना कहीं उनका कॉन्फिडेंस बहुत लूज हो जाता है इसमें कि मैं दूसरों की तरह नॉर्मल नहीं हूँ जी. और फिर उनका स्वभाव बदलता है जी, स्वभाव बदलता है, उनका जो रवैया रहता है अपने पेरेंट्स के साथ भी या दोस्त के साथ भी वो थोड़ा अलग रहता है, चिड़चिड़ा स्वभाव हो जाता है. क्योंकि वो कहीं ना कहीं उनको इस चीज का भय लगा रहता है कि मैं नॉर्मल नहीं हूँ, मैंने कुछ ऐसा किया तो मेरे साथ और ज्यादा प्रॉब्लम हो सकता है. तो ये एक समस्या रहती है, ये फिजिकल प्रॉब्लम की वजह से इमोशनली भी प्रॉब्लम होते हैं, साथ में कंसंट्रेशन प्रॉब्लम रहती है. अगर स्टडी के दौरान ऐसा किया हुआ है तो कई समय उसमें ऐसे भी देखे गए हैं कि उन्हें पढ़ाई में दिक्कत होती है, कंसंट्रेट नहीं कर पाते या फिर उनकी याददाश्त थोड़ी कम हो जाती है. ये सब एक कारण हो सकता है डिप्रेशन का. तो फिर और सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये होता है कि वो फेस करना नहीं चाहते जी, इस कॉन्फिडेंस की जो कमी रहती है इसकी वजह से सामने फेस करना नहीं चाहते जी. और इस चीजों को मैं ये कहना चाहता हूँ सर्वाइवर्स को, और मैं हमेशा कहते रहता हूँ कि एक्सेप्टेंस जो होती है, सबसे पहले तो एक्सेप्ट करना जरूरी होता है, जो हो गया वो हुआ, अब उसको चेंज नहीं कर सकते. लेकिन जो आगे है उसके लिए हम कॉन्फिडेंटली आगे बढ़ सकते हैं, जो हमारा स्ट्रॉन्ग पॉइंट है उसको साथ में लेके हम उस क्षेत्र में आगे बढ़ सकते हैं. जनरल लैक ऑफ विलिंगनेस टू एक्सेप्ट दीज चिल्ड्रन बैक इनटू द स्कूलिंग इज वन ऑफ द इश्यूज, एंड आई थिंक द लैक ऑफ अवेयरनेस एंड स्टिग्मा दैट इज अटैच्ड टू द डिजीज ड्राइव्स दिस थिंग. वी हैव कम अक्रॉस स्कूल्स which refused readmission to patients who were willing to go back to the schools. They refused to subsidize the fees and the entire schooling thing that happened. And as I said, this goes both with private and government sector. In terms of relaxation, there needs to be a policy from the government that if you have a certain child who's undergoing an active treatment or is a cancer survivor, there needs to be relaxation when it comes to the duration of or the attendance of your schooling. These children are required to come back for their follow-up every 3 months. So if we are talking about a family who comes to Bombay all the way from Kolkata or from UP, it's a 3-day start, 1 day. So child loses about 10 days of the month. Right. That kind of relaxation has to be there. Also during the epidemic season, so during monsoons, if there's an infection epidemic, a child is, doctors suggest that the child should stay home in order to keep away from the infections. That needs to be considered. Also the fees, if I may say so. Another aspect is lack of infrastructure, especially when it comes to amputees. Right. We, private schools may have toilets. Government schools or free schools, unfortunately, lack the basic facility of toilets. Right. So let alone fixing a separate toilet for an amputee. We've had children who had to drop out of school solely because there was no Western toilet. Right. Yeah, I think Nazia talks of how they personally built. Nazia, if you want to quickly jump in and aap bataiye ke aapne toilet washroom ka kaise handle kiya. We'll just come back to Shamika, you after Nazia talks.
नाजिया आप शमिका बोली कि टॉयलेट्स की प्रॉब्लम होती है, तो आपने कैसे हैंडल किया वो आपके केस में? टॉयलेट्स मैम जर्नी, सफर करना ट्रेन में, किसी के घर जाना एज अ गेस्ट, स्टे करना अपने घर में, मेरे घर में खुद नहीं था वेस्टर्न टॉयलेट, तो सबसे पहले कंस्ट्रक्शन मेरे घर में, मेरे ट्रीटमेंट के बाद अगर कुछ हुआ कि मेरे फैसिलिटीज के लिए क्या करना चाहिए, स्टेयर्स भी नहीं, पहले वो वॉशरूम ही था, तो वॉशरूम, फिर उसके वजह से कभी ऐसा स्कूल में भी नहीं है, स्कूल में भी वेस्टर्न टॉयलेट नहीं था, तो लेकिन मेरे वहाँ पे प्रिंसिपल उन्होंने अलाउ किया था कि आप जो मार्केट से मिलता है प्लास्टिक का एज अ चेयर टाइप का कमोड, वो आप रखवा सकते हैं। हाँ, एक चीज थी कि उसमें अदर स्टूडेंट को जाना अलाउ नहीं था। दूसरी चीज ये प्रॉब्लम है कि हम स्टार्टिंग 2005-6-7 स्टार्टिंग ईयर में जब फॉलोअप के लिए मुंबई जाते थे हम, तो बिहार से लेके मुंबई पहुंचना 2 days लग जाता था, 2 days 2 nights का सफर हो जाता है, तो उसके लिए भी एक अलग सा वो लगेज था उसको हैंडल करना। और दूसरी चीज ये है कि बहुत कम हम जाना शुरू कर दिए जहाँ स्टेइंग के बाद आ जाते कि आपको वहाँ पे रुकना है, तो वो बेहतर समझते थे कि अपने घर में ही हम रुके। वॉशरूम बहुत बड़ा मैटर करता है एम्प्यूट को स्पेशली। जी, जब मुझे पता चला इस बात का कि मुझे कैंसर था, तो मुझे थोड़ा सा तो डर लगा था, लेकिन फिर मैंने अपने आप को ही समझाया और फिर कॉन्फिडेंट हुआ कि जो अभी तक तो मुझे पता नहीं था, तो मुझे कोई इशू तो हुआ नहीं, फिजिकल कोई इशू नहीं हुआ, मेंटल कोई इशू नहीं हुआ, इमोशनली भी मैं स्ट्रांग हूँ, तो मैं इस चीज को लेके क्यों डरूं? जी, तो ये चीज मैंने खुद को समझाई पहले, और फिर इसके बाद से मुझे कभी इस बात का डर लगा नहीं पर्सनली कि रिलैप्स होगा तो क्या होगा। और मुझे जो कुछ भी थोड़ा क्वेश्चन था मैंने अपने डॉक्टर से बात की थी, जो थोड़ी बहुत शंका थी मन में वो दूर हो गई। पहले तो मुझे उतनी अवेयरनेस नहीं थी कैंसर की, लेकिन मालूम होने के बाद भी इस बात का कभी डर नहीं रहा कि वापस आ जाएगा तो क्या होगा। लेकिन हम ये फियर हम अपने पेरेंट्स के आईज में देखें, जैसे कि पेरेंट्स की कभी वापस आ गया तो, और बहुत सारे ऐसी बातें होते हैं जो डायरेक्ट डॉक्टर पेशेंट से नहीं करते, और एज अ एज हम बहुत छोटे थे, ये सारी चीजें पापा को मम्मी को समझाए हुए थे डॉक्टर्स की मे बी, तो इस चीज को लेके पेरेंट्स बहुत ही ज्यादा परेशान रहे स्टार्टिंग डेज में, तो अब नहीं, अब लेकिन हमको कभी फील नहीं हुआ ऐसा कि वापस आ जाएगा या फिर ऐसा कुछ। It's very natural for parents to remain under this constant fear that what next? Right. And in St. Jude's, we do offer professional, and we try and address this issue by and large. We've seen cases where parents have not disclosed cancer, that the child is undergoing cancer treatment, and I think that's the first step. Acceptance, as even Shekharji mentioned. You need to accept that this is what you have to deal with. This is what you have to fight right now. Right. And unfortunately, none of us can predict if there's going to be a relapse or if it's going to be a long survivor or long remission. I think all we can do is take one day at a time, fight it out. If it relapses and the treatment is available, go for it all over again. And all of us are going to be there. जैसे हम बताएं कि हम एक स्पोर्ट्स गर्ल रहे हैं, तो पहले काफी खेलना, स्पोर्ट्स में पार्टिसिपेट करना, तो अचानक से फिर एम्प्यूट होने के बाद वो सारी चीजें बंद हो गई, तो मेरा सबसे पहला साइड इफेक्ट था वेट गेन का। जो भी देखा अचानक से ऐसा लगता है, ट्रीटमेंट के बाद जब जितने भी लोग मिले उनका कहना यह था कि सिर्फ 10 months में ऐसा लगता है एकदम 5 साल ज्यादा बड़ी हो गई हो, तुम्हारा इतना ज्यादा वेट गेन। फिर दूसरी चीज ये कि अभी तक, अब 15 years हो चुके हैं, फिर भी ऐसे फील होता है कि मेरे पैर, मेरा राइट लेग है, फील उसमें कुछ इचिंग हो रहा है, इस तरह से फीलिंग्स आ रहा है।
जैसे उसको फैंटम लेग कहते हैं ना कि आपको एम्प्यूट के साथ प्रॉब्लम ये है कि एक आर्टिफिशियल लेग लगाना पड़ता है हाँ फैंटम जी तो और एम्प्यूट के साथ प्रॉब्लम है आर्टिफिशियल लेग का और आर्टिफिशियल लेग बहुत प्रॉब्लम करता है एक बेल्ट कमर में फिर बांधो फिर उसको सबसे ज्यादा प्रॉब्लम समर सीजन में अपने अपने आप को म्यूट या ठीक है ठीक है तो स्वेटिंग इचिंग और कभी ज्यादा मूवमेंट सॉरी मैम कॉल डिस्टर्ब हाँ तो उस वो ज्यादा प्रॉब्लम करता है और एम्प्यूट लेग के साथ आप ज्यादा मूवमेंट नहीं कर सकते एम्प्यूट लोग एम्प्यूट आर्टिफिशियल लेग आर्टिफिशियल लेग एज अ मेकअप मतलब आप थोड़ी देर के लिए ऑफिस वर्क कर रहे हो बैठ के इट्स ओके बट ऐसा नहीं है कि आप उसके साथ दो चार दिन तक कंटिन्यू या फिर आप सफर कर सकते हो तो मेरे लिए वो थोड़ा प्रॉब्लम क्रिएट करता है और एफर्ट ज्यादा लगाने पड़ते हैं आपको और जो क्रचर से यूज कर रहे हैं उनके शोल्डर्स पेन बहुत होते हैं स्टार्टिंग में शोल्डर्स पेन बहुत रहते थे मेरे अभी भी जैसे कभी घूमना है तो आर्टिफिशियल लेग लगाओ तो उसकी प्रॉब्लम अब क्रचर यूज करो तो शोल्डर्स की प्रॉब्लम तो इसमें सबसे ज्यादा जरूरी है जो एम्प्यूटी है अपने आप को फिट रखे ये चीज बहुत जरूरी है लॉन्ग टर्म साइड इफेक्ट मुझे थायराइड है जिसकी मेडिसिन अभी भी चालू है लेकिन बहुत सारे हैं जिनको अलग अलग साइड इफेक्ट्स हो सकते हैं मैं थोड़ा सा उसके बारे में नॉलेज है मुझे मैं बता सकता हूँ कि ऐसे तो बहुत सारे हैं जैसे एक थायराइड हुआ कार्डियक प्रॉब्लम होते हैं लोगों में हियरिंग लॉस हो जाता है ट्रीटमेंट की वजह से फिर उसके बाद से विजन प्रॉब्लम हो सकता है फिर और फर्टिलिटीज इशू होते हैं फिर जो कंसेंट्रेशन स्टडी के लिए करना चाहिए वो लूज होता है कुछ जो कॉन्फिडेंस की कमी हो जाती है ये भी एक साइड इफेक्ट हम कह सकते हैं उसके कि ये होता है ऐसे बहुत सारे हैं जो चाइल्डहुड कैंसर सर्वाइवर्स में ऐसे कुछ साइड इफेक्ट जो मुझे पता है ये होते हैं इसमें भी कैटेगरी है सबसे पहला तो है प्राथमिकता प्रायोरिटी हम किसे देते हैं जो ट्रीटमेंट लेते हैं क्योंकि ट्रीटमेंट का कॉस्ट बहुत ही ज्यादा होता है और फाइनेंशियल अगर प्रॉब्लम है पूरा ट्रीटमेंट लेने में तो वो एक प्रॉब्लम हो सकता है दूसरा है कि जो सेकंड चाइल्ड है थर्ड चाइल्ड है जिनको छोड़ के आप शहर में आए हैं मुंबई जैसे शहर या दिल्ली जैसे शहर में ट्रीटमेंट लेने के लिए तो फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी जो रहती है उस पर भी थोड़ा सा देना पड़ता है प्राथमिकता फिर तीसरा रहता है चाइल्ड गर्ल चाइल्ड है बॉय चाइल्ड है ये भी एक कारण रहता है कि कितना हम इसके लिए कर सकते हैं अगर हमने पूरा खर्चा कर भी दिया फाइनेंशियली हम स्ट्रॉन्ग नहीं भी है फिर भी हम खर्चा कर रहे हैं तो किसके लिए कर रहे हैं जी. अगर हमारे ऑलरेडी तीन बच्चे हैं तो एक अगर गर्ल चाइल्ड है तो थोड़ी प्रायोरिटी मुझे ऐसा लगता है कि कम हो जाती है और वही अगर बॉय चाइल्ड रहता है तो थोड़ी परसेंटेज कुछ मुझे लगता है कि वो प्रायोरिटी बढ़ जाती है जी जी लेकिन टाटा में सेंट जूड उन्हें एक अकोमोडेशन के लिए हेल्प करती है न्यूट्रिशन हेल्प होता है तो ये सब चीजें तो हेल्प होती है फिर वहां पे उनकी आ जाती है फाइनेंशियल ये फैमिली इशू क्योंकि घर पे सास ससुर है उन्हें भी देखना रहता है और एक साल दो साल ट्रीटमेंट जब चलता है तब तक उन्हें रहना पड़ता है मुंबई में तो वो उनके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाता है जिसकी वजह से शायद ट्रीटमेंट छोड़ के चले जाते तो कंडीशन सबके अलग अलग रहते हैं जी जो बॉडी के कंडीशन है ट्रीटमेंट है अलग अलग ट्रीटमेंट भी रहते हैं तो वो चीज जानकारी नहीं मिल पाती और गलत जानकारी की वजह से भी ऐसा छोड़ देते हैं ट्रीटमेंट कुछ लोग सजेस्ट करते हैं कि ये एलोपैथी छोड़ के आप आयुर्वेद में जाओ कुछ लोग सजेस्ट करते हैं कि आप बाबा के पास जाओ तो ये सब चीजें जो गलत इन्फॉर्मेशन उन्हें मिलती है उसका भी एक कारण होता है कि बीच में लोग ट्रीटमेंट छोड़ देते हैं शेखर जी हैज ऑलमोस्ट कवर्ड ऑल द पॉइंट्स बट आई वुड लाइक टू ऐड जस्ट ऐड टू व्हाट ही इज एक्सप्लेन्ड सो व्हेन वी आर टॉकिंग अबाउट डिस्कसिंग अबाउट जेंडर इश्यूज इवन इन सेंट जूज हैज बीन इन एग्जिस्टेंस फॉर over 10 years and the ratio of the gender percentage has always been 30 to 70 in some cases it may go a percentage higher or lower but
It's been the same over the years. So 30% girls and 70%. Sorry, so 30% girls. Boys. Sorry? Yes. And 70% boys. 70% 30% boys, okay. Girls and 70% boys. Right. Yes. And in St. Jude, one of our admission criteria says that if it's a girl child, she'll be given a priority in the wait list or in the admission process. Right. Right. But despite of all the effort, it becomes, it's a very important thing to encourage the family to continue the treatment. Correct. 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 Factor jo Shekhar ji ne bataya ki since the treatment lasts for a longer duration har 3 mahine mein inko wapas aana padta hai, right? During those visits everything else plays a role. Your right. family priority, if you have somebody else at home you may miss, if it's a girl child you may want to miss, if it's an economical decision, somebody who, you know, who's a farmer and who makes pennies will think twice before spending money to bring a girl, or even for that matter, a seventh boy child to a city. Right, right. Another issue is the society pressure. Gaon walon ka kai baar humne dekha hai home visit, people land up saying, "Arey, kya hai cancer ka? Thodi na treatment hota hai." And I blame Bollywood for this. Right. Solely. Right. In sari movies mein cancer patient gets diagnosed and dies. There is no happy ending. Correct, correct. And you know, at this point I'd like to remind people that, you know, we have two people here on this with, you know, people living full Absolutely. Lives of, you know, more than 25 years cancer free, more than 15 years cancer free. So yes, I think that's something. And even today, there was a comment on one of our posts where somebody said, oh, cancer has a survival rate of only 2%, which is not true at all. And childhood cancer is even, you know, significantly higher, that's like 70s and 80%. So, as we have been discussing about stigma, it plays a very, very important role in a patient's life. And especially if it's a girl child, there are many more, the issues multiply. We've seen cases where families of the survivor have been open about the cancer diagnosis and informed the other party and then mutually agreed to get married. We've also seen cases where cancer has been hidden from the partner's knowledge, and which can be scary, and it actually is scary. One thing I would like to recommend is every other survivor who has a platform like Ogam should undergo a thorough medical counseling. When you do decide to get married by whatever means and at whatever point in your life, you must undergo counseling to understand what are the pros, what are the cons, what are the challenges, what are the hazards, if there is anything that can be controlled, is anything that you need to watch out for. I think that should happen, and I'm not sure if it's happening right now, but if it isn't, we must walk into that direction. About marriage, मेरे साथ प्रॉब्लम एक कैंसर सर्वाइवर होने के साथ साथ एम्प्यूटी का है. तो एज अ पहले कैंसर सर्वाइवर देखे तो अगर शायद मेरा एम्प्यूट नहीं होता तो सामने से कोई क्वेश्चन नहीं करता मुझसे. मे बी जब तक जैसे हो सकता है कि जैसे अभी तो शादी के लिस्ट वाली जो घर में सिबलिंग्स हैं उनके लिस्ट से तो स्किप करके रखे ऐसा कुछ नहीं है कि मेरी शादी के बारे में बहुत लोग बातें करते हैं. ये सबसे पहले ये बोला जाता है पहले तुम अपने पैरों पे खड़े हो जाओ. ये सारी चीजें हम बचपन से मतलब 15 इयर्स से हम ये सुनते आ रहे हैं. जब हम 6 में थे तब भी यही सुनते थे और अभी भी यही सुनते हैं कि पहले आपको अपने पैर पे खड़े होना है, आप अपने लिए पहले कुछ करिए फिर. तो अगर एम्प्यूट को हटा के रखे तो इतना एक्सपीरियंस नहीं है मेरे पास अभी इस चीज का कि अगर तब कैसा होता लाइफ मेरा जी. पता नहीं चलता या फिर छुपाना चाहिए. हम ये नहीं कहेंगे कि छुपाना चाहिए, वो ज्यादा अच्छा है कि आपके जो भी होने वाले पार्टनर हैं या फिर फैमिली है आप उनको जरूर एक्सप्लेन करें.
इन माय केस एम्प्यूट होने के साथ साथ कैंसर सर्वाइवर, सबसे पहला क्वेश्चन होता है कि आपको है क्या प्रॉब्लम, क्योंकि बहुत लोगों को देख के पता नहीं चलता है कि मेरा एम्प्यूट लेग है, एज अ पोलियो है या फिर एक्सीडेंटल है, ऐसे हो मतलब लोग बातें करते हैं. और दूसरी चीज, अच्छा एम्प्यूट है तो फिर ये हुआ कैसे? तो ये दो क्वेश्चन बहुत सब, पहले तो ये चीज फील नहीं होता था, बट अब लोगों को लगता है अच्छा आपको कैंसर था, आपने फिर कैसे किया, तो ये सारे क्वेश्चंस अब जानने के बाद आ जाती है. मैं नाजिया की बातों से सहमत हूँ कि छुपाना तो बिल्कुल नहीं चाहिए. मैं एक चीज और सजेस्ट करना चाहता हूँ कि अगर आपको सामने से कोई पूछ नहीं रहा है, क्योंकि आपको फिजिकली फिट है, दिखते है, सही है, तो अगर सामने से होने वाले पार्टनर आपको पूछ नहीं रहे हैं, फिर भी आपको अपनी तरफ से ये चीज बताना जरूरी है, क्योंकि होने वाले पार्टनर को ही सही आपको वो चीज इंफॉर्मेशन जरूर देनी है, ताकि आगे का फ्यूचर सही रहे जी. क्योंकि गलत फहमी कभी भी आ सकती है जी, चीजों को जी. और ये कैंसर चीज ऐसी है कि ये छुपने वाली है नहीं. एवरी ईयर हमें फॉलोअप के लिए जाना ही रहता है, और जब ये फॉलोअप का टाइम आएगा तो ये क्वेश्चंस आते हैं कि क्या हुआ था. और उस वक्त एक छोटी सी बात जो पहले कर सकते थे वो बाद में बड़ा इशू बन जाता है. जी. ऐसे बहुत सारे ऑप्शन, मतलब हमारे पास उदाहरण भी है, मैं नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन ऐसे है कि जिनके साथ ऐसा हुआ है. और सबसे बड़ी बात, आप अपने पार्टनर को पहले सबसे पहले समझाएं, और फिर अगर आपकी आप नहीं समझा पा रहे हैं तो उन्हें ये चीज जरूर बताएं कि आप मेरे साथ चलिए, मेरे डॉक्टर से बात कीजिए, और आपके मन में जो भी क्वेश्चन रहेंगे आप सीधे मेरे डॉक्टर से बात कीजिए. हम सजेस्ट करते हैं अपने जो गम मेंबर्स हैं या फिर अन्य सर्वाइवर्स हैं, उन्हें हम यही सजेस्ट करते हैं कि अगर आपको कोई भी फिजिकल प्रॉब्लम है या कोई आपको ऐसा प्रॉब्लम लग रहा है ट्रीटमेंट की वजह से कि आप हैंडल नहीं कर सकते, स्ट्रेस हैंडल नहीं कर सकते, ट्रैवल नहीं कर सकते, या फिर आप बहुत ज्यादा देर तक बैठ के काम नहीं कर सकते, अगर ये इश्यू आपके साथ है तो मुझे लगता है आपको इंटरव्यू के टाइम पे ही ये चीज शेयर करनी चाहिए, ताकि आपका आगे का जो स्ट्रेस है, वर्क स्ट्रेस है, वो थोड़ा सा कम रहे और आपके जो सीनियर्स हैं आपको उस हिसाब से आपको काम दे सके. जी मैम, मैंने ग्रेजुएशन किया पैरामेडिकल इलेक्ट्रोफिजियोलॉजी से, और जब मेरा इंटर्नशिप का टाइम आया तो सबसे पहला क्वेश्चन था कि आपका फिजिकली हेल्थ के बारे में बताइए, क्योंकि एक हॉस्पिटल में रह के आप वैसी जगह जॉब कर रहे हो या फिर ट्रीटमेंट जहां आप खुद अनफिट हो, और फिर ये क्वेश्चन उठ के आता है. तो वैसे तो अनफिट नहीं है हम, बट ये चीज लोगों के लिए लगता है कि आप अनफिट हो. सबसे पहला प्रॉब्लम मेरा उस दौरान ये था कि रेडिएशन एरिया में नहीं जाना है. दूसरी चीज मेरा आर्टिफिशियल है कि वो मेटल का है, आप यहाँ मत जाओ, आपको कीमो लगा है, आपका इम्यून सिस्टम, ये सारी क्वेश्चंस. अब हॉस्पिटल में थोड़ा सा उसी बेसिस पे लोग बातें करते हैं, आपके बायोलॉजिकल टर्म में उन्हें पता होता है कि आपके साथ क्या क्या हुआ होगा. तो कीमो चल रहा है, आप रेडिएशन से बच के रहो, आप कैथ लैब में नहीं जा सकते, तो ये सारी चीजें सुन सुन के थोड़ा सा कॉन्फिडेंस लूज होता है, ऐसा फील होता है कि नहीं आपने गलत लाइन चूज कर लिया. तो उस चीज के साथ मेरे में है टीचिंग का, टीचिंग बहुत पसंद है, तो मैंने उस चीज को स्किप करके फिर स्कूलिंग में इंटरव्यू देना शुरू. स्कूलिंग में गए हम तो सबसे पहले मेरा लिए क्वेश्चन था कि स्टेयर्स कैसे चढ़ेंगे हम. तो सबसे बड़ी बात है कि वहाँ पे जिस स्कूल में गए बाय लक वहाँ पे लिफ्ट था, एंड जब प्रिंसिपल मैम से मेरी इंटरव्यू हो रही थी तो उन्होंने इस चीज का रीजन पूछा. तो दो बात आ जाती, एक एम्प्यूट होने का प्रॉब्लम और साथ साथ आपका जॉब में इससे रिलेटेड कोई गैप तो नहीं आएगा, जैसे फॉलोअप के लिए जाना होता है तो जी फॉलोअप में भी आपको छुट्टियां लेके जाना है, आपको पता नहीं होता है कि कितना दिन लगेगा. तो ये सारी प्रॉब्लम. और हाँ, अगर आपके पास कोई जैसे कि एम्प्यूट है साथ साथ, तो आप स्कूल पहुंचने में लेट हो सकते हैं, आप तो अच्छा रहेगा कि आप अपना सारा जॉब ज्वाइन करने से पहले आप अपना सारी प्रॉब्लम्स बता दो कि
मुझे लेट भी हो सकता है या फिर और स्टेयर्स में प्रॉब्लम है या ज्यादा देर तक हम खड़े होके पढ़ा नहीं सकते हैं. तो टीचिंग ऐसा लाइन है कि आपको जितना आप एक्टिव रहोगे आपके ऊपर स्टूडेंट्स आपके ऊपर उतना ध्यान देते हैं. कैंसर सर्वाइवर्स को तो ऐसा नहीं मिलता है, लेकिन अगर उसकी वजह से कोई प्रॉब्लम हुई है जैसे लिप का है, हैंड का है, आई का है, तो अगर जो हैंडीकैप कैटेगरी में फिट होते हैं तो वो फिर उनको मिलता है. वो कैंसर सर्वाइवर्स बोल के नहीं मिलता है उनको. Okay. लेकिन अगर ऐसे ट्रीटमेंट की वजह से अगर कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो फिर मिलता है. Okay. So as we say, early detection is the best cure when it comes to cancer. And unfortunately, we do not have early centers for early detection. We've seen cases where children have been diagnosed with several different diseases and been treated for them for over years together before being diagnosed with cancer. So I think as society and on a governmental level, we need to have the advocacy. We need to spread awareness that yes, it can be cured if diagnosed early, and not every cancer is a sad story or a sad ending. सबसे बड़ी बात कि अगर आप मजबूत हो अंदर से, आपके विल पावर है, तो फिर आपको हराने वाला कोई नहीं है. लव योरसेल्फ, आप अपने आप को प्यार करोगे फिर आप दुनिया, अगर आप खुद को कमजोर दिखाओगे फिर आपको वर्ल्ड भी कहेगा कि आप कमजोर हो. तो इस चीज को ध्यान में रखते हुए आपको आगे अपने एम पे फोकस करना है आगे, और अपने आप को डिसेबल ना कह के आप डिफरेंटली एबल्ड कहें, और ये ज्यादा बेहतर होगा. और हमेशा एक चीज को चैलेंज की तरह एक्सेप्ट करिए, इस चीज से भागिए नहीं. ये कहना चाहता हूँ कि गवर्नमेंट को कुछ इनिशिएटिव लेना चाहिए चाइल्डहुड कैंसर को अवेयरनेस के लिए. क्योंकि हमारे देश में चाइल्डहुड कैंसर भी होता है, इसकी अवेयरनेस है ही नहीं. सडनली लोग पूछ देते बच्चों में भी कैंसर होता है, बच्चों ने क्या किया है, और इसका मजाक बनाते हंसते हैं. तो ये सबसे पहले तो इस बात का अवेयरनेस नहीं है, और दूसरी बात चाइल्डहुड कैंसर क्यूरेबल है, ये सेकेंडरी आ जाता है. जब आपको यही नहीं पता है कि चाइल्डहुड में भी कैंसर होता है, तो फिर अवेयरनेस दोनों का होना चाहिए. चाइल्डहुड कैंसर भी होता है, उसका ट्रीटमेंट भी होता है. और उसके एक उदाहरण हम लोग है, हमारा उगम सपोर्ट ग्रुप है, और ऐसे दूसरे अलग अलग सपोर्ट ग्रुप भी है मुंबई में, दिल्ली में. तो ये दर्शाता है कि हम लोग ट्रीटमेंट खत्म होने के बाद एक नॉर्मल लाइफ जी सकते हैं, सोसाइटी को अपना योगदान दे सकते हैं सोसाइटी में. तो ये सब चीजें अवेयरनेस होनी चाहिए, और लोगों को भी सही इंफॉर्मेशन देनी चाहिए.